से अंडे नीचे कैसे लाए? मुझे मेरे भैया दीदी वापस चाहिए। वो वहाँ बादल में अटके हैं और हम यहाँ पानी में। हम वहाँ ऊपर तक कैसे पहुँच पाएंगे? उड़ने को तैयार हो जाओ ज़ोई। अब कस के पकड़ना, ओके? जल्दी थोड़ी हवा निकालो। ये नहीं खुल रहा है। अच्छा मैं ट्राई करता हूँ। ओके, प्रॉब्लम। Ground control to Major Tom. Ground control to Major Tom. Take your protein pills and put your... टेंशन मत लो, मैं हूँ ना, कुछ करते हैं। देखो अंडे। हमने तुम्हें बचा लिया। तुम लोग मुझ पर हमेशा भरोसा कर सकते हो। अजगर आज घर क्यों नहीं गया? ये तो गजब हो गया। मैं हूँ एक जीनियस। बहुत अच्छे, ये था मेरा आइडिया। अरे अरे चल गया। कहा था ना बच के रहना। ग्लेन, मुझे चाहिए थे लावा बॉल्स, ना कि लावा कीचड़। ग्लेन ने फिर गड़बड़ कर दी। बॉल में छेद के लिए खेद है। मुझे बस थोड़ा और वक्त चाहिए। 2 हफ्ते बस। 2 हफ्ते? 2 हफ्ते? ओ नूडल्स के लिए 2 मिनट, लावा बॉल के लिए 2 हफ्ते। ओके ओके। पता है क्या, मुझे ना थोड़ा कम सुनाई देता है। तो जब तुमने मुझसे कहा कि 2 हफ्ते लगेंगे, तो मैंने पता क्या सुना? ओए काकड़िया लंबू, सुन। तुमने सुना 2 हफ्ते या तुमने सुना कल? मैंने सुना कल। जाड़िया गोलू, तूने क्या सुना? वही सुना जो आपने कहा। ओके, तो पता है मैं क्या करने वाली हूँ? मैं अपने पुराने इंजन स्टीव को कॉल करने वाली हूँ, क्योंकि ना तुम बिल्कुल उसके जैसे हो। मैं हूँ स्टीव और मैं अभी काम में अटका हुआ हूँ। बाद में फोन करता हूँ, बाय। और तेरे की, मुझे तो उसे सीधा करना पड़ा था। तो क्या कहा था तुमने? कितना टाइम लगेगा? कल तक। देखो अब मुझे सब साफ सुनाई दे रहा है। रंगा खुश। रंगा रूस। स्टेप 1, ईगल आइलैंड में चुपके से घुसना। Turn down for what? Turn down for what? Turn down for what? Turn down for what? संभल के सब। बॉम्ब प्लीज फटना मत, संभल के। वो ओके टीम, रेडी हो जाओ। बिल्कुल रेडी। चलो हमें एक आइलैंड को बचाना है दोस्तों। नहीं, 2 आइलैंड, हमका 2 आइलैंड्स को बचाना है। मैं ये नहीं कर सकता, प्लीज मुझसे ये नहीं होगा। अब ये क्या तमाशा है? वो ज़ेटा, अरे कौन जेटा? ईगल आइलैंड की लीडर जो हमारे आइलैंड्स तबाह करने पर तुली है, और मेरी एक्स मंगेतर। तुम्हारी क्या है? क्या कहा तुमने? मंगेतर? धर्मेंद्र,
और तुम हमें ये सब अब बता रहे हो? दे रहा है, दुरुस्त है। बहुत साल पहले की बात है, हम दोनों कॉलेज में थे। वो कॉलेज की सबसे स्मार्ट लड़की थी और मैं था कॉलेज का कूल डूड। हेलो हेलो। पहली नजर में ही प्यार हो गया। I miss you. Aw. यकीन नहीं हो रहा था कि मुझे ऐसी लड़की मिली। और क्योंकि मैं शादी वादी के लिए तैयार नहीं था, सगाई की अंगूठी तो मैं बस